फसल उजाड़ दी हमारी गेहूं के जायों ने। कुछ तो खा गए, बाकी जगह धसाए रे। अब हम बैठ करके यहाँ हंसे या रोए रे। अब हम 3 4 5 6 7 8 9 10 मेरे ख्याल से 15 16 हैं ये। अब आप देख लो ये हाल ही बिल्कुल। और जिस खेत में लगे 5-4 भी खेत में बांट दो, ये कमी नहीं छोड़ते। ये एक रात में पूरा पूरी तरह से मिला दे। कटीले तार से सरकार ने रोक लगा रखी है, तो बहुत बड़ी समस्या पैदा कर। देखो ऐसा लग। नमस्कार किसान भाइयों, टैग किसान फार्मिंग राठौर चैनल पे मैं रोहित कुमार आपका स्वागत करता हूँ। आज हम गांव अमीर नगर जो ज़िला मुजफ्फरनगर के अंतर्गत पड़ता है, वहाँ पे आए हुए हैं। और किसान के सामने एक बहुत बड़ी समस्या आ गई यहाँ पे। उस समस्या पे बहुत ही आज गहनता से अध्ययन हो गया यहाँ पे। तो किसान भाई से ही परिचित कराता हूँ पहले, उसके बाद में उस समस्या पर आगे बढ़ेंगे। नमस्कार जी। नमस्कार जी। अपना परिचय करा दें एक बार। भाई मेरा नाम यशपाल सिंह है। हाँ जी। गांव अमीर नगर है। हाँ जी। और जिला हमारा मुजफ्फरनगर है। जिला मुजफ्फरनगर है। तो जैसे आप छुलाई चल रही है आपके यहाँ पे, पुग्गा वगैरह छोड़ रही हो, आप अगोला जिसे बोल देते हैं, ठीक है जी। पर ये मेरे को लगा कुछ बड़ा था और कुछ छोटा हो गया, क्या हुआ? नहीं, बड़ा नहीं था तो छोटा ही। कोई बिना पोरी का कोई नहीं था इसके अंदर। अच्छा जी। सब बिना पोरी का ही था। जो बिना पोरी का होता है छोटा वही रखा जाता है। पुग्गा वही रखा जा, गन्ने वाले छोटे, सही बात है। लेकिन ये तो जो है हमारे पे जो है गाँव के जाए इतनी मेहरबानी कर रही है। हाँ जी। कि इन्होंने जो है इसमें जो है बेचारों ने कटिंग करनी शुरू कर दी। अच्छा, क्रॉप कटिंग चल रही है आपकी? क्रॉप कटिंग शुरू कर दी इन्होंने। और उसमें भी मेरे ख्याल से कंपटीशन हो रहा है। कौन लोग हैं वे? फसल उजाड़ दी हमारी गाँव के जायों ने। गाँव के बेचारों ने फसल उजाड़ दी हमारी गाँव के जायों ने। कुछ तो खा गए, बाकी जगह धसाए रे। अब हम बैठ करके यहाँ हंसे या रोए रे। अब हम अपनी फरियाद लेकर किसके पास जाए रे। बहुत बड़ी समस्या आ गई जी। बहुत बड़ी समस्या है। ये कोई सुनने वाला नहीं। मैं दिखाना चाहूँगा यहाँ पे। देखो ये देखो, आपको पैर दिख रहे होंगे यहाँ। ये धसा दिए और ये पोगे भी चबा दिए। देखो खा रखे, ये खा रखे हैं जी, ये खा रखे ऊपर तक। और कहाँ तक मार कर कीजिए इसकी। चलो जी, चलो। ये देखो सारे में एक चीज हो रहा है। मैं एक चीज कहना चाहूँगा, देखो अभी भी कहना चाहूँगा आपसे, पोगे छोड़ने। ये कटिंग होगा? नहीं, कटिंग तो होगा। ये देखो आप यहाँ देखो आगे, देख लिया। ये कीड़ा अभी लगा बैठा है। फिर 38 पे लोग बाग शिकायत करें इनको, 38 में कीड़ा आ गया, यो आगे जा नहीं रहा। अगर पुग्गा छोड़ोगे तो अपनी जान को आफत लोगे। ये 38 फिर ढूंढना, फिर नए बीज पे पैसे देने पड़ेंगे किसी को दूसरे को जाके। तो कृपया करके पुग्गे छोड़ो मत। ये देखो कितनी अंदर लो, दवा ऊपर मार कर सके, अंदर नहीं करने की। पुग्गा तो छोड़ो ही मत। और देखो इस साइड में भी आ लिया, इसमें भी आफत आ ली। ये देखो जी, देखो किसान भाइयों, मैं दिखा रहा हूँ। पुग्गा नहीं छोड़ना, किसी हाल नहीं छोड़ना, नहीं तो अगर लूटो पिटोगे फिर भी ढूंढते फिरोगे नए। ठीक है जी। तो पुग्गा अपने छोड़ना नहीं, पहली बात तो मैं यही कहूँगा आपसे। वाकई आपका नुकसान हुआ, वो दिखाओ कहाँ हुआ। नुकसान देख लो, पूरा खेत धसा पड़ा जी, बिल्कुल चबा रखे। इसका तो पशुओं का चारा बना लो, ज़्यादा अच्छा रहेगा। हमारे माननीय कृषि वैज्ञानिक है 238 के जो श्री बक्सी राम जी है, उन्होंने भी साफ साफ बोल दिया कि पुग्गा वगैरह नहीं छोड़ना, पत्ती नहीं फैलानी, जुताई का रखोगे। ये देखो तो ये कटिंग कर रहे खुद। अब देखो ये सुनो देश भाई से जरा पाड़ी हो जरा एक बार। ये देखो यो किसी पशु ने, यो लो जी, बीमार हुआ है? नहीं बीमार नहीं है, तो चाप दिया मुंह से। अरे अंदर से खोल लो तो सही से। अच्छा चबा रखा, चलो 80-85% हो गया। 80% हो गया। अंदर भी खेत में काफी नुकसान इन्होंने यहाँ पे कर दिया। तो किसान भाई का हमारे कहना है कहाँ जावे और कहाँ न जावे। ये देखो सारे में पैर के निशान है। ये देखो अंदर तक धावा, और ये गेर रखे खा के तोड़ के सब गेर रखे, अंदर तक धावा है। तो कितने घूम रहे जी यहाँ पे? भाई कोई संख्या नहीं है इनकी। है जी? कोई संख्या नहीं है। इनका इलाज क्या है फिर? 7 से 10 के झुंड हैं। इलाज इनका किसी के पास ना, ये लाइलाज हो गए। क्योंकि सरकार ने जो कानून बनाया था गौ रक्षा का, ये कानून उल्टा पड़ गया। कैसे? भाई ये जो है, जो गऊ किसी की दूध नहीं देती उसे भी छोड़ दें, कोई बीमार होगी उसको छोड़ दें, कोई ज्ञापन नहीं होती उसे छोड़ दें। तो ये एक हमारी धारणा बन गई खुद की कि जेवड़ा निकाल दो। तो इस वजह से ये बढ़ते जा रहे हैं रोज। तो कोई कंट्रोल नहीं हो सकता अब जिस पे। अगर सरकारी कानून वापसी ले तो ये हो सके, जबकि सरकार इन गायों के बारे में ये कहती है कि गाय नहीं है, ये दूध देने की मशीन है, गाय नहीं है। गाय तो देसी गाय मानी जा।
लेकिन देसी गाय तो 100 में से 1000 में से एक मिलती है। सब यही साहिवाल और तुम्हारे जो है जेड HF और जो है ये इस तरह की गायें हैं सब, जो हमारी विदेशी नस्लें हैं। लेकिन अब समस्या यह है कि सरकार ने उन गायों के चक्कर में सभी गायों पर प्रतिबंध लगा दिया, और इस प्रतिबंध का नतीजा हो गया ये दिन पे दिन बढ़ते जा रही है, बढ़ते जा नुकसान ज्यादा। तो किसान इस पर कोई कंट्रोल नहीं हो सकता। चलो दिन में अब खेत में रहेगा क्या, रात को भी आ गया खेत में जाकर खेत। किसान जो है, अभी आपको बताऊं, एक किसान बेचारा अभी भोपे के पास में रात को पहरा दिया था, उसे सर्दी लग गई, सर्दी में बेचारा वहीं पड़ के मर गया। एक किसान तिताबी के अंदर गया, गोरों को हटाने गया, गोरे ने जो है सींग मार दिया, और सींग क्या मार दिया, उसके बैठे हुए का सींग ऐसे दे दिया, अब उसके अंदर घुस गया सींग, एक खेत जा पार जाके खेत किसान गिरा और किसान खत्म हो गया वहीं। तो ये तो एक लाइलाज बीमारी होगी। अब सरकार के हाथ में नहीं, भले ही कितनी गौशाला खोल ली हो, ये कंट्रोल नहीं होने के, कंट्रोल नहीं होने की कोई विशेष प्रबंध चाहिए, कोई विशेष नीति चाहिए। बस मैं तो बता रहा कि ये जो कानून है ये सरकार का उल्टा पड़ गया। ठीक है, और सब कानून सही थे, कोई नहीं गलत, मैं नहीं कहने का गलत है सरकार, लेकिन ये कानून बहुत गलत है। सिर्फ किसान के लिए थोड़ी लापरवाही है कि गन्ने का भाव नहीं खोल रहे, भाई गन्ने का पेमेंट नहीं कर पा रहे, कुछ देखो इसमें तो एक ही चीज का कहना चाहूँगा मैं, किसान ही एकमात्र ऐसा, अगर किसान को छोटा मोटा व्यापारी भी अगर कह दूँ, किसान को अपनी चीज का भागा नहीं पता होता, किस टाइम जाएगी किस टाइम नहीं जाएगी, इसके पैसे कद गुआएंगे। मन माफिक भाव दे दे भाई, दे दे जो पैसे दोगे, किसान ही झेल रहे सब कुछ। ये तो वो जीव है जिसके बारे में कोई कह दो कि ये जो है भगवान तो वहाँ बैठा है, उसे कोई नहीं जानता कहाँ है, लेकिन ये धरती का भगवान है, लेकिन ये जीव ऐसा है, इसे तो अगर कोई मार भी रहा तो भी चुप रहेगा। ये सही बात है, अपने किसी भाव का किसी चीज के बारे में नहीं बोल सकता। इसे नहीं पता हमारा गन्ना किस भाव जा रहा, अभी 0-0 लिखा रहा, ठीक है, जो वो पेमेंट दे देंगे, हम चुपचाप लेके चले आओगे, उसके बाद हमें कुछ बढ़ोतरी मिलेगी नहीं मिलेगी। एक बात देखो जी, आप आधा सीजन जा लिया, पेडी गन्ना सारा खत्म हो लिया, और पौधों में स्टार्टिंग होगी चुलाई की, अभी तक पर्चियों पे रेट का अता पता कुछ नहीं है, किसानों को क्या रेट मिलने वाला क्या नहीं, बस अंधकार में जी रहा जी किसान। उम्मीद है 10-20 रुपए बढ़ जाते, अब उन पे भी संशय बना हुआ, पता नहीं बढ़ेंगे या नहीं बढ़ेंगे, अगर बढ़ जाते तो थोड़ी सी भाई फिलहाल का तो मैं भी नहीं कह सकता, पर अगले साल इलेक्शन है, इलेक्शन के टाइम पर तो जरूर रेट दें, क्योंकि फिर इलेक्शन लड़ना। नहीं, इलेक्शन तो अगले साल शुरू में होने 10 रुपए तो बढ़ाने की विचार तो चल रहा है इनका, लेकिन उस पोल को खोल नहीं रहे। हाँ, 10 रुपए पे चल रहा है, 10 रुपए का एक लॉलीपॉप दे दो किसान को, ताकि जो है चूसता रहे उसे बस। बाकी मैं एक चीज कहना चाहूँगा, देर से मिला नहीं, हमेशा न्याय अन्याय की बराबर हो, बस यही है। ये 10 रुपए पहले किसान की जेब में आ जाते तो ज्यादा कहीं बढ़ जाता, बाकी पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा, ये तो कुछ नहीं कह सकते। खैर तो ठीक है जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, कीमती समय आपने दिया। तो किसान भाइयों देख लो, किसान की भारी विपदा आपको मैंने समझाई दी, और इसके बारे में भी बता दिया, भाव के बारे में मैंने बात कर दी, जो बछड़े नुकसान कर रहे हैं, गोधन जो भी नुकसान कर रहा है वो भी बता दिया, और सबसे इम्पोर्टेंट जानकारी मैंने दी है कि पोगा वगैरह मत छोड़ना, नहीं तो नुकसान उठाओगे। देखो एक फिर से दिखाने जा रहा हूँ, ये देखियो धीरज भाई जरा करिए इसका ऑपरेशन, बीमारी बढ़ के बैठी, दवाई कोई नहीं काम करेगी इस पर, पोगा निकाल दो, इसकी खुराक यही है। हाँ जी, इसमें अंदर ही इसी पे अपना जीवन निर्वाह करेगा ये। अब आप खुद देख लो क्या पोजीशन इसकी बन रही है। तो प्लीज़ पोगा मत छोड़ो, चाहे कोई कुछ भी कहे, हमारे वैज्ञानिक गलत नहीं हो सकते जो बता रहे, आप इस कीड़े को कैसे भी नहीं मार पाओगे, पूरा रोगग्रस्त हो रहा अंदर तक है। तो कृपया करके, ये तो सारे खराब हो रहा था, झूठ दिखा दो, मौके पे दिखा दो, ये देखो हालत। वो भी आ गया, वो आगे पार्टी, वो देखो जी पार्टी आ ली, वो पार्टी और दिखा दूं मैं आपको, मौके पे याद है बिल्कुल। हाँ देखो, ये देखो किसान बेचारा करे क्या, और तारबंदी पे भी रोक इन्होंने लगवा दी। पूरा विशाल झुंड में आपको दिखाने जा रहा हूँ, जो यहाँ पे कॉन्फ्रेंस मीटिंग करने आए हैं, मीटिंग करना। ये हमला भी कराया जी, ये देखो ओ ये तो एक भाई साहब कितने सारे हैं, ये तो एक गैंग है, पूरा गैंग है जी। गिनती करियो इनकी, जरा इनकी गिनती करिए एक बार, गिनती करो, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, मेरे ख्याल से 15-16 हैं ये। अब आप देख लो, ये हाली बिल्कुल, और जिस खेत में लगे 5-4 भी खेत में बांट दो, ये कमी नहीं छोड़ते, ये एक रात में पूरी तरह से मिला दे, कटीले तरह से सरकार ने रोक लगा रखी है, तो बहुत बड़ी समस्या पैदा कर। देखो ऐसा लग रहा 2 लड़ रहे उधर बछड़े छोटे छोटे, जोर आजमाइश चल रही इनकी। ये देखो ये जाली है, अगली जगह जाली है अटैक करने। तो ठीक है किसान भाइयों, देख लो किस तरह के आंधी तूफान ठा रखे इन्होंने,
अब यहाँ से हम लोग भी निकल जाए, कभी हमारे धोरी आ लें हमला करने। तो ठीक है भाइयों, इसी के साथ वीडियो रोकता हूँ। नमस्कार।